What's up guys, this is संदीप चौधरी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। यू वाचिंग संदीप हेल्थ एंड फिटनेस। तो बेसिकली जैसा कि आप समझ सकते हैं, ये अभी जो फिलहाल हमारा मौसम चल रहा है बहुत ही ज़्यादा थोड़ा सा ख़राब मौसम चल रहा है, जिसकी वजह से हमें खांसी सर्दी का बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। तो आपके इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं इंटरनेट पे अभी देख रहा था कि मतलब कौन सा बेस्ट मेडिसिन है, और मुझे भी थोड़ा का फुल्का खांसी आया था। थोड़ा बहुत नॉर्मल ही होता है, लेकिन एक्चुअली क्या होता है कि अगर आपको एक हफ्ते से ज़्यादा खांसी आ रही है और थोड़ा थक्का वगैरह आ रहा है, तो उसमें थोड़ा सा आपको लंग्स में ज़्यादा पेन होने लगता है, थोड़ा सा ज़्यादा आपको गले का आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसलिए टाइम पे आपको मेडिसिन लेना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कि टाइम में आप दवाई ही लेना पड़ेगा आपको, तभी आपको रिलीफ मिलेगा, आपको अच्छा फीलिंग लगेगा। तो आपके लिए एक छोटा सा प्रोडक्ट मैं लेके आया हूँ, आपको देख सकते हैं आर्या कंपनी का है। तो बहुत ही मस्त सिरप है, और इसका जो हम देख सकते हैं अर्सिल डीएक्स फॉर ड्राई कप। आपको अगर थोड़ा बहुत कप का भी प्रॉब्लम है तो ये बहुत ही ईजिली उसे रिमूव कर देगा। आपका जो लंग्स है, आपका जो फेफड़ा है, जो उसे बहुत ही ज़्यादा रिलीफ देता है, और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, गारंटी है। आप नेट पे सर्च कर सकते हैं इसके बारे में। और इसका जो प्राइस है 130 130 रुपये का है, और बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और आप 2 से 3 दिन में ही ड्राई कप जो भी आपका सर्दी खांसी है बहुत ही आसानी से आप रिमूव कर सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। और प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा है, देख सकते हैं 130 130 रुपये, और बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है सर्दी खांसी। तो इस तरह से आप इसे आप ले सकते हैं, बिल्कुल सेफ मेडिसिन है, नो प्रॉब्लम। और इसका जो डोजेज है आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये दिया हुआ है इसका स्पून। देखो, आपको दिन में 3 बार ले सकते हैं, ठीक है, दिन में 3 बार ले सकते हैं। एक एक ढक्कन, जो भी एक इसका जो भी ढक्कन दिया गया है कैप्स, देखो एक एक ढक्कन आपको लेना है दिन में 3 बार। और पानी पीने के बाद ही आप जिसे बॉयल, थोड़ा सा वार्म जो वाटर होता है, हल्का सा गुनगुना पानी पीने के बाद ही आप इसे पीना है। ऐसा नहीं कि पहले से पी लिए फिर पानी, ऐसा नहीं, पानी पीने के बाद ही तभी ये आपको बहुत ही जल्द रिजल्ट देगा। नहीं तो फिर वही है, आप पानी भी पिए, ये भी पीते रहिए तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। 2 दिन 4 दिन नहीं, आपको 8-10 दिन भी लग सकता है खांसी ठीक करने में। तो बहुत छोटी बात है, खांसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको टाइम पे मेडिसिन लेना है। और एक छोटा सा प्रोडक्ट था, आप देख सकते हैं मेडिसिन है, और बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो बस यही था आज का वीडियो। ओके गाइस, मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।